अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। मैं शाम से स्टार्ट कर रही हूँ। संडे का दिन है। जैसे कि आपको पता है कि हस्बैंड की छुट्टियाँ चल रही है और हम लोग आए दिन बाहर निकल जाते हैं। तो ये हम आए हुए हैं शोका हाइकिंग ट्रेल्स वाली जगह पर, जहाँ पे वो हाइकिंग के ऊपर जगह बनी हुई है उस साइड पे। हम अभी उधर से होकर आए हैं, लेकिन लोग बहुत हैं यहाँ पे, बैठने की कोई जगह नहीं मिल रही। बहुत नुकीले पत्थर हैं, लेकिन जगह बहुत प्यारी है। हर चीज़ यहाँ पे इजीली, शॉप्स वगैरह हैं, टक शॉप्स हैं और वॉशरूम वगैरह इजीली अवेलेबल है यहाँ पे। तो यहाँ पे किसी चीज़ की परेशानी नहीं होती। जगह अच्छी है बस, लेकिन हम लोगों को यहाँ पे जगह, जो सही सही जगह है वो लोगों ने लेके बैठे हुए हैं। तो बस हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे, कहीं और जाके बैठते हैं हम लोग। तो हम लोग जाते हैं ज़रा पहले। और ये भी एक जगह बनी हुई ऊपर ऊपर करके क्या बना हुआ है। लोग ऊपर भी बैठे हुए हैं, लेकिन जो पहले आ जाते हैं फिर उन्हीं को स्पेस मिल जाती है। लेकिन अभी हम कहीं नीचे जाएंगे, कहीं फुजेरा की साइड पे, नीचे मसाफ़ी की साइड पे जाके बैठेंगे। तो वहाँ चलते हैं। नहीं नहीं, मैं लेके आई हूँ। ये हम लोगों ने फॉइल के अंदर बंद करके ग्रिल की है। सिर्फ इसके अंदर नमक डाला और कुछ भी नहीं डाला, ना ऑयल, ना काली मिर्च, ना हरी मिर्च, कुछ भी नहीं। ये बिल्कुल ऑर्गेनिक टेस्ट है इसका, ओरिजिनल टेस्ट और विथ सॉल्ट ओनली। दो फिश ग्रिल की है, एक ग्रिल में 2 फिश डाल के। नेक्स्ट डे जी, तो ये है नेक्स्ट डे और आज है 27वीं रजब। कल आप लोगों ने देखा जो हम लोग वो फुजेरा के साइड पे थे और वहाँ पे हम लोग बैठ गए। पहले हम लोग शोका के साइड पे जा रहे थे, वहाँ पानी नहीं था। फिर हम कहीं पे बैठ गए और वहीं पे फ़िश हमने ग्रिल वगैरह किए और वहाँ पे इंजॉय किया हमने। फिर हम रात को लेट आए, तो रात को फिर मैंने उसके बाद इबादत की है थोड़ी सी। फिर रोज़ा रखा है मैंने। और मुझे पता नहीं था सही से, लेकिन बाद में मुझे रात को टाइम पे पता चल गया कि 27वीं रजब है रात को। और आज 27वीं रजब है, तो रात पढ़ाई वाली रात है। तो मैंने नफल पढ़े, थोड़ी सी इबादत की है और फिर उसके बाद मैंने सहरी करके रोज़ा रख लिया था। फिर सुबह 5 बजे सोई हूँ और अभी टाइम हो रहा है 5:10। तो टाइम बस अभी सिर्फ 40 मिनट है मेरे पास और ये बहुत है। तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं, बस ये थोड़ा सा पुलाव बना रही हूँ, चिकन और मटर का। और साथ ही मैं यहाँ पर बना रही हूँ, ये मैंने बैंगन को मसाला लगाया है, इस पर ऑयल भी डाल दिया है। इसको बस मिक्स कर लेंगे और इसको मैं एयर फ्राई कर लूँगी, तो ये क्रिस्पी हो जाएंगे। बस हेल्दी डाइट के लिए, वरना इसको फ्राई भी कर सकती थी मैं, लेकिन फ्राई नहीं करना चाह रही मैं। और यहाँ पे मेरे पास चने, एकदम ख़राब चना है, जो ये चने बॉयल है, तो इसकी थोड़ी सी चाट बना लेंगी। लेकिन ना मेरे पास अभी टमाटर है, ना मेरे पास अभी धनिया है और ना ही मेरे पास पुदीना है। तो सिर्फ इस पे इसमें प्याज डालेंगे और इसमें चाट मसाला डालेंगे, दस से थोड़ा सा फ्रूट पड़ा है वो काट लेंगे अपने लिए। तो ये इनफ है, इतना खाया नहीं जाता। तो ये बस खाना प्रॉपर, ये एक मील है मैं तैयार कर रही हूँ। पुलाव बना रही हूँ, रोटी पे दिल नहीं कर रहा था तो सोचा चलो पुलाव बना लेते हैं। बस ये ऑलमोस्ट हो गया, इसमें बस सिर्फ चावल डालने रह गए। तो बस ये हो चुका है। इसको मैं फ्रायर में डाल दूँगी 10 मिनट पहले, क्योंकि 10 मिनट ही काफ़ी है, 10 मिनट में हो जाएगा फटाफट। और मैंने 1 कप ही मैंने चावल भिगोए हैं, तो इसको मैं तैयार कर लेती हूँ। इसमें सिर्फ दही डालेंगे, प्याज डालेंगे छोटा सा, और इसमें चाट मसाला डालेंगे। और ये यहाँ पे बर्तन भी धो लेते हैं। मैं रेडी करके फिर आपको दिखाती हूँ। ये ले, ये है मेरी इफ्तारी। मैंने एक माल्टा काटा है, थोड़े से ग्रेप्स हैं और यहाँ पे मैंने बैंगन को देखिए एयर फ्राई किए, कितने अच्छे लग रहे हैं। और यहाँ पे मेरी ये चना चाट सिंपल सी। तो बस ये 3 मेरा मील है। और मैंने पुलाव भी दम पे रखा हुआ है, वो भी बस निकालते हैं
और इसको बस वज़न पे रखा हुआ है मैंने, ऊपर बॉटल रखी है ताकि इसका स्टीम ना निकले, अच्छे से स्टीम बन जाए अंदर और दम जल्दी आ जाए इसको। तो पुलाव भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो बस लेके चलते हैं, टाइम हो गया, बस 5 मिनट रह गए हैं, बस लेके चलते हैं इसको। ये है मेरा मिनी सा दस्तरखान अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरे पुलाव बन गया। देखिए चावल, खिले खिले चावल हैं। और ये मैंने आपको भी दिखाया है, बहुत टेस्टी बनते हैं। ये मैंने एयर फ्राई में पहले भी बनाए। और ये चना चाट आपको दिखा दिए। तो बस अज़ान में 2-3 मिनट रह गए, तो अज़ान होती है तो हम अपना मेन्यू कह रही हूँ अपना इफ्तार, अपना रोज़ा खोलते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह सारे गुनाह माफ़ कर दें। चले जी, रोज़े में टाइम कम रह गया है तो थोड़ा सा दुआ कर लेती हूँ।